असलम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे आज का जो टॉपिक है वो बहुत इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि वो बच्चों से रिलेटेड है और उनकी सेहत के मतलब है मैं आपसे एक यूज़ केस शेयर करूँगा और उसमें शायद स्पेशली जो मदर्स हैं उनके समझने के लिए बहुत सारी चीज़ें हों कि हमें बच्चों की जो डाइटरी पैटर्न है उनको किस तरीके से, से सेट करना है और किस तरीके से हम ये इंश्योर कर सकते हैं कि उनकी खुराक और उनकी जो इंग्रेडिएंट्स है जो हम उनको खिला रहे हैं उसके हवाले से उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन उनको मिलते रहे या न क्यों नहीं मिलते हैं और हमारे कंसर्न क्यों होते हैं और स्पेशली ये कि माओ का एक कंसर्न होता है कि बच्चे खाना नहीं खा रहे ये इसके ऊपर भी हम कमेंट करेंगे यूज केस कुछ इस तरह से है एक पेशेंट मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं जिनके साथ अच्छे कोलिक भी थे और उसके अलावा मैंने उनके साथ कुछ बिजनेस भी हम कर रहे हैं साथ है उनका नाम और इस्लाबाद में रहते हैं तो एक डेढ़ हफ्ता उनसे बात नहीं हुई तो इस दौरान तो मैंने फ़ोन किया तो पता चला उसने मुझे बताया साथ ने कि उनका बेटा जो है वो ऑफ एंड ऑन एक डेढ़ महीने से हॉस्पिटल एडमिट था और तो मैंने कहा खैरियत है कि भाई जैसे ही वो कुछ खाना खाता था। है या हम कुछ भी उसको खाने को देते हैं तो उसको वामिट हो जाती है बेटा तो अच्छा उसके लिए क्या जेस्ट किया तो उन्होंने कहा कि जी वो जो टेस्टों की लिस्ट मुझे बताई गई उससे थोड़ा सा मुझे आइडिया हुआ कि नथिंग इज़ आइडेंटिफाइड आइडेंटिफाई टू यानी वो ग्यारह साल का बच्चा दस ग्यारह साल का बच्चा और दो बहन यानी एक भाई और एक बहन बेहन है बहन और छोटी है रान है उसका नाम तो उन्होंने बताया कि जी उनके किडनी के टेस्ट उनके लिवर के टैस्ट स्कैनस हो रहे हैं बहुत सारे और ये अभी तक आइडेंटिफाई नहीं हो रहा कि उनको प्रॉब्लम क्या है और मेजर प्राइमरी सेम्डम यह है कि जैसे ही कुछ खाना खाता है तो उसको वॉमिट हो जाती है अब ऑफ कोर्स मैंने उनसे चीज़ें पूछी उनकी माता डॉक्टर हैं अच्छे फार्मी पढ़ाती हैं तो मुझे जाहिर है आप जो पेशेंट का प्रोफाइल आप समझते हो तो आप उसके मुताबिक समझ के कुछ फिर क्योंकि बहुत सारी चीज़ें उन्होंने खुद से पहले कर ली होंगी तो मैंने उनसे सारी चीज़ें पूछने के बाद मेरे बच्चे का पॉस्चर है डीस पॉइंट्स के नहीं तो मैंने उनसे कहा कि आप ऐसा कीजिए मेडिसिन पूछें कि आप कौन कौन सी मेडिसिन दे रहे हैं और मैंने उनसे कहा कि साथ आप ऐसा करें गरीबी किसी शॉप से अरके पुदीना ले आए और इस बच्चे को आपने क्योंकि पुदीना पानी के कलर का होता है तो पानी तो पीना तो बजाय इसके उन्होंने कहा कि वो दवाई भी खाता है तो वो वॉमिट कर देता है तो दवाई तो जाए नहीं की है उसमें ना इसलिए वो ठीक नहीं, नहीं तो मैंने कहा जी चलिए देखते हैं मैंने कहा आप उसको अर पुदीना दीजिए जी खाने का जबना सुपाश शुरू किया इस तरह से वीडोज़ बताए सब हाँ मेरी हफ्ते के अंदर मतलब दो तीन चार दिन के बाद बात हुई तो उसने कहा भाई तो थोड़ा सा बेहतर है कुछ थोड़ा बहुत खाना शुरू लेकिन वही हुआ कि सात आठ दिन के बाद उसने कहा कि जी खाना नहीं खा रहा उसी तरीके से अब वमिट आ रही है और अब वो कमज़ोर होता जा रहा है कुछ डिस्कशन हुई उसके बाद कोई शायद पाँच सात दिन के बाद उसे मुझे कॉल आई नहीं होता नहीं हम बखार आ रहे हैं और हमने बेटे को आपको दिखाना है और आ गई थे तो उसने कहा कि लेकिन रान मैं छोटी तो छोटी चीज़ें आपको इसलिए शेयर कर रहा हूँ क्योंकि इससे हमें सीखने का मौका मिलता है पिक करने का मौका मिलता है कि आपने एक पेशेंट को खाली तबाह नहीं देनी होती जिससे वो ठीक होता है उसको सबसे पहले समझना जरूरी है पेशेंट के अलावा उसके जो अटेंडेंट है उनकी सारी की भी आपको समझ नहीं है उसके बगैर आप पेशेंट को प्रॉपरली अटेंड नहीं कर सकते तो खैर और आ, मैं उसको ये कह के ला रहा हूँ कि हम एक अंकल से मिलने जा रहे हैं और हम सिर्फ गप शप करेंगे और वैसे अगर मैं उन्हें कहता कि जी मैं डॉक्टर के पास जो इसटेड क्या वो जाना ही नहीं चाहता यानी किसी से मिलना नहीं चाहता ठीक है आप आएंगे है, आ, वो कुछ उनको सर्व कर रहे थे जैसे कुछ चीज़ें मैं रखी मेरी लेफ्ट साइड के ऊपर सैन बैठे रहते हैं राइट पे मतलब दूसरे सोफ़े के ऊपर और राइट पे साथ बैठे रहते सामने उनकी मिसेस थी बाकी मेरी मदर थी और इस तरह हम राइट रूम में कब शिफ्ट कर रहे थे तो जो भी कोई आधा घंटा हम आपस में वैसे ही जनरल डिस्कशन करते रहे कि जी अच्छा क्या सिचुएशन है उनके इलाज या कुछ और हम बात करते रहे मदर से डिस्कस करते रहे तो आई कीप ऑन मोटिंग कि वो बच्चा जो है वो बैठा हुआ है और सामने चीज़ें रखी हुई थी उसने कोई एक भी चीज़ पिक नहीं की अच्छा मिसिस को आइडिया नहीं था कि क्या है तो इतनी देर में वो बाइक से रही। तो जहान बेटा आप कुछ नहीं खा रहे हैं बस की पॉइंट उसने कोई इतना रिस्पॉन्स नहीं दिया इस दौरान मिसिस ने कहा कि अच्छा ये ये नहीं खा रहा मैं इसके लिए नगर स्थल के लेके आती हूँ तो उन्होंने वो नगर स्ला के उसके सामने रखे और मैं देख रहा हूँ कि जहान जो है ना उसकी जो आइट एंस है वो देख रहा है अट्रैक्टिव उससे लेकिन उसने पिक नहीं किया ठीक है तो आ, मिसेज को तो आइडिया नहीं था उन्होंने कहा नहीं बैठा ये लोग उन्होंने उसको एक या दो तो पकड़ाया था उसने आहिस्ता आहिस्ता वो खा लिया मैं सिर्फ ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि क्या सिचुएशन है इस दौरान जाहिर है क्योंकि जयान की बात हुई तो साथ में मुझे उनकी मिसेस ने बताना शुरू किया किफ़ान भाई हमने इसके कौन कौन से टेस्ट करवाए हैं और किस किस हॉस्पिटल में हम लेके गए मेडिकल हिस्ट्री बताना शुरू गई इस दौरान साथ में दो तीन दफ़ा इंटरप्ट किया कि नहीं ऐसा नहीं ऐसे है ठीक है तो मुझे साथ को रिक्वेस्ट करनी पड़ी कि साथ एक तो वो मदर है मतलब वो फुल टाइम उनको बेटे को अटेंड करनी है तो शी कैन टेल बेटर दूसरी तो बात ये है कि वो डॉक्टर है तो आप ज़रा थोड़ा सा तो उनको पूरा कंप्लीट करने में तरह हम दखल काम दें एज अ फादर और एज अ मेल डॉक्टर हैं दूसरी बात यह है कि वो खुद माँ हैं तो वो अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर पड़ेंगे तो साथ से तो मैंने रिक्वेस्ट की कि भाई थोड़ा सा कंप्लीट कम्प्लीट उसके बाद सारी डिस्कशन के बाद मेरी ऑब्जरवेशन ये थी कि बच्चा बिल्कुल ठीक है और मैं आपको रीज़न बता दूँगी उसको प्रॉब्लम क्या थी तो मैंने वो बच्चे कहीं इधर उधर खेलने भी जा पाए कि आप कुछ हमारे घर में बर्ड्स हैं तो आप बर्ड्स बैठ देखिए अच्छा मैंने साथ की जो मैसेज है तो मुझसे रिक्वेस्ट की मैंने कहा मेरे मान में पिता बिल्कुल ठीक है इसकी रिपोर्ट तो आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रही कुछ चीज़ें लेकिन ये वैसे ही ठीक है सिर्फ इतनी से काम करें मेरे कहने के ऊपर कि आप इसे दो दिन कुछ फोर्स ना करेंगे आपने इसको कोई चीज़ खाने को ने ने नहीं देंगी उन्होंने कहा नहीं फ़ान भाई ऐसा नहीं होगा ये मैं इसको दो दिन नहीं दूँगी ये नहीं खाएगा मैंने कहा आप इतनी देर आपने इतना आप यकीन करेंगे मुझे कोई पाँच सात दस मिनट लग गए उनकी मदद यानी बयान की मदद हो रहे डॉक्टर साहब को कि भाई ये करें उन्होंने कहा इट विल नॉट बॉप नहीं कहा ठीक है मेरी रिक्वेस्ट की आई नो कि उस वक्त उन्होंने हाफ हार्टेडली उसको एक्सेप्ट किया होगा मैंने कहा मैं दवाई आपको भेज रहा हूँ तो हमने मेरे वो एक लेवर को हिफावत करने की दवाई है और ग्यारह साल के बच्चे को हमने कहा कि यूजली वो एक्टाइक सी में देते हैं मतलब वो क्योंकि लेवर की सपोर्ट की मेडिसिन है तो मैंने कहा आप लो डोज के अंदर से एक टैबलेट देने कहा ये टैबलेट तो खा ही नहीं सकता तो मैंने कहा आप इसको क्रश करके ना टेबलेट को तो आप शहद में या किसी ऐसी चीज़ के अंदर जो ये खा रहा है उसमें मिक्स कर दीजिए और उसका एक छोटा सा जैसे शहद में करनी तो मजून सी बन जाएगी खैर हमने सेटल किया कि आप उन्होंने उस वो दवाई को देनी कैसे है खैर हो गया उसके बाद वो चले गए मुझे ये कि फेशियल जो एक्सप्रेशन थे उससे ये आइडिया था कि इनको ट्रस्ट नहीं है ठीक है मेरा ख्याल है क्योंकि छह सात दिन आठ दिन के बाद की मदर की मुझे कॉल आई उन्होंने कहा कि इरफान भाई रेमेडी या कोई वर्ड यूज़ किया कि दैट वर्क और फाइन और उसने खाना पीना शुरू कर दिया अच्छा इसमें ट्रिक क्या था उसमें देखें आप हमें समझने की जरूरत यह है कि जो बच्चा है उसका पिता उनका बहुत छोटा सा है वो ग्रोइंग एज के अंदर है ठीक है और आपके मेदे का साइज भी आपके ईट और डाइट ही पेट्रोल के साथ चेंज होता है जैसे अगर आप किसी मोटे बंदे का देखेंगे तो बहुत जो स्टमक है उसकी वैलिंग बड़ी होती गई होगी अंदर से स्टमक भी इसी तरीके से एक्सपेंड करता है अच्छा बच्चे छोटे होते हैं और उनकी गुल की रिक्वायरमेंट यानी एक्चुअल रिक्वायरमेंट जो उनको लिविंग के लिए चाहिए वो बहुत थोड़ी सी होती है ठीक तो है अच्छा जब बच्चे कोई ऐसी चीज़ खा लेते हैं फॉर एग्जाम्पल आपने उनको एक टॉफ़ी दे दी अगर आपने टॉफ़ी या कोई स्नैक या ऐसी छोटी सी चीज़ दे दी तो हम ये समझ रहे हैं कि ये तो मील नहीं है लेकिन उस छोटी सी टॉफ़ी के अंदर जो ग्लूकोज़ है उसने उनकी जो शुगर की रिक्वायरमेंट है जो ग्लूकोज की ओवरऑल उस उनकी रिक्वायर्ड एनर्जी लेवल है वो पूरा कर दिया अब आप जब उनको लंच के ऊपर कह रहे हैं कि ये खाना खाएं तो उनका ब्रेन उनको सिग्नल दे रहा है कि आपके पास जो देखिए ख़ुराक ने भी तो कन्वर्ट होकर ग्लूकोज में कन्वर्ट हो गया और एक सर्टन लेवल ऑफ एनर्जी आपने उनको जो एक बाउल देना था किसी चीज़ का खाने के लिए किसी स्नैक का कोई सीरियल का या ऐसी चीज़ उसने अल्टीमेटली कन्वर्ट होना है सर्टन कैलरी ऑफ ग्लूकोज में सर्टन यूनिट्स ऑफ ग्लूकोज में अच्छा वो सर्टेन यूनिट ऑफ ग्लूकोज़ अगर इतनी छोटी सी टॉफ़ी के अंदर आकर आपकी रिक्वायरमेंट पूरी हो गई तो अब आप आपकी बॉडी ने आपके सी एन एस आपके नर्वस सिस्टम ने ब्रेन को ये सिग्नल दिया कि आपकी ग्लूकोज़ की रिक्वायरमेंट पूरी हो गई है जब ग्लूकोज की रिक्वायरमेंट पूरी हो गई अब बच्चा खाना नहीं खा रहा है अच्छा पेरेंट फोर्स कर रहे हैं और पेरेंट परेशान है कभी ये तो खाना कुछ नहीं तो कई दफ़ा बहुत पुराने की आप बहुत सीरियस जिस चीज़ को समझ रहे हैं उसमें तो बच्चे की नफसियात या पेशेंट की नफसियात को समझ के कुछ छोटी मोटी ऐसी कोई चीज़ होती है जो कि हम गड़बड़ कर रहे होते हैं जिसकी वजह से वो खुदा न खासा किसी लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंस या आपके दिन में कोई ड्रामा बिल्ट हो रहा था कि जी क्या हो गया के? और हो भी सकता था आप देखिए ना जिस बच्चे के आप इतने दस ग्यारह साल के बच्चे के इतने सारे टेस्ट करवा रहे हैं उसको ऑफ एंड ऑफ और आई कॉल इस दौरान बात हुई तो उन्होंने तो कहा ऐसान था कि हमने इनको स्कूल से तो ऑफ़ करवा लिया भाई ये स्कूल नहीं जा सकता वो एक डेढ़ दो महीने से बच्चा स्कूल नहीं जा रहा तो सोचिए ना मतलब हम छोटी छोटी कोई मिस्टेक्स ऐसी कर रहे होते हैं किसी की वजह से हमें यूजली मदर्स की कॉल आती है और वो कहती हैं कि जी बच्चे का वजन बहुत कम है अच्छा या बच्चा खाना नहीं खा रहा अच्छा जब कई दफ़ा हम पूछते हैं कि भाई अच्छा वज़न कितना है कद कितना है तो वो ठीक होता है तो वो माँओं का एक जैन कंसर्न होना बिल्कुल ठीक है एक याद है कि माँ चाहती है कि बेटा अच्छी खुराक ले पूरी खुराक ले। लेकिन सबसे पहले तो आपने आइडेंटिफाई करना है कि जो भी अगर वो कह भी रही हैं ठीक है तो क्या अपनी उम्र और अपनी हाइट के मुना मुतनासब उनका वज़न है अगर है तो आपको फ़िक्र करने की जरूरत नहीं है परेशान ना हो और पेशेंट को भी हम उसी तरीके से हौसला देते हैं लेकिन रियान जैसे केस के अंदर के उसका वज़न वाकई ड्रॉप हो रहा था वो तो पहले ही स्किन ही बचा था दूसरा वो जेनवनली बता रही थी कि वो खराब नहीं था ऐसी सूरत में अगर कभी वो कोई छोटी मोटी चीज़ एक्सेप्ट करता था कोई टॉफ़ी कोई स्नैक कोई कैंडी कोई चिप्स या ऐसी कोई चीज़ तो वो माँ के लिए तो वैसे ही सैटिस्फेक्शन हो जाती थी ना कि जी अच्छा चलो इसने कुछ तो खा लिया लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या वो आ, ऐसी सिचुएशन के अंदर राइट अमाउंट ऑफ और राइट टाइप ऑफ कॉन्सिक्वेंट्स या न्यूट्रिएंट्स पूरे हो रहे थे वो नहीं हो रहे होंगे तो आ, मेरे ख्याल में आ, हमें अपने बच्चों की नफसियात को जेन में रखते हुए उनको राइटली ट्रीट करना चाहिए इस दौरान मेरे जेहन में एक छोटी सी और बात आई है एक हम वी आर कनेक्टेड विद फोर डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ जिनके साथ हमारे एम यू है रिसर्च एंड डेवलपमेंट में तो वहाँ एक यूनिवर्सिटी uh, है उनके डॉक्टर साहब के पास में बैठ रहा था हम उनके साथ उस पोल्ट्री के काम कर रहे थे मुर्गियों को जो ए जी पीस दी जाती है इसके ऊपर फिर कभी वीडियो करेंगे उनसे कोई गपशप हो रही थी तो मैंने उनसे यही बात की मैंने कहा जी बच्चे जो है ना वो फ़्राक उनकी फ़्राक में तो बहुत देने की जरूरत है हम लोग आर मोर इंक्लाइंट वर्ड्स चिकन और ये जो फास्ट फूड है ये वो उन्होंने कहा कि उन्होंने बड़े मज़े का एक्सपीरियंस शेयर किया और आई लर्न लेसन तो मैंने कहा मैं आपसे भी शेयर करूँगा और बच्चों के हवाले से तो इसलिए इसी वीडियो के अंदर आप शेयर करते हैं तो वो डॉक्टर साहब से गपशप हो रही तो डीन है वो फार्मेसी डिपार्टमेंट तो उन्होंने उनसे उन्हों मैंने बड़ी मजे की ये चीज़ सीखी उन्होंने कहा जी मेरी मेरे बच्चे जो हैं शायद बारह चौदह साल एक तो उनसे छोटी है उन्होंने कहा कि तीन बच्चे हैं तो उन्होंने कहा कि वो सब्जी नहीं खाते थे मैंने देखा कि जी वो तो कहते है, एक हैं एक दिन मैं घर गया यूनिवर्सिटी से गए होंगे दोपहर को कहते हैं हाँ मिसेज ने मेरे कहा कि जी बच्चों के लिए पुष्हारा मंगवा दें ठीक है तो इन्होंने कहा कि जी घर में क्या कुछ नहीं पका तो कहते हैं कि उन्होंने कहा कि बैंगन पके हुए हैं तो जो है बच्चे तो नहीं खाएंगे तो कहते हैं कि मैंने एकदम गॉट अलर्ट कि भाई बार पठान है तो उन्होंने कहा कि मैं ये बैंगन क्यों नहीं खाएंगे बेटा जी वो तो बच्चे तो नहीं खाते बैंगन पक कैसे हो उसको तो कहते हैं मैंने उनको कहा कि आज हम कोई चीज़ नहीं दे रहे और मदर को समझाया कि मेरी बात माननी है फूस तो ने कहा कि उस दिन दोपहर तो को जब मैं घर वापस आया तो हमने खाना खाया और उनको कुछ खाने के लिए दिया ठीक है खेल में मगन हो गए उनको चल पड़ी है। कहते हैं रात को मिसेस ने फिर कहा कि बच्चों ने कहते हैं रात को उन्होंने नहीं खाया कहते हैं इरफान भाई आज सुबह ब्रेकफास्ट में मैंने और बच्चों ने और बच्चों ने इतने शौक़ से बैंगन खाए हैं एक बात वही है वही तरीका जिस तरह ने को ट्रीट किया कि अगर आप बच्चों को राइट काइंड ऑफ हेपेटाइट नहीं लगने देंगे और उससे पहले उनकी जिस तरह के चस्के हमारे बने हुए हैं अगर आप उन चीज़ों के ऊपर लगा देंगे तो इसका मतलब ये है कि दे बिकम टू इट और फिर आप ये कहें कि जी बच्चे जो रूटीन के खाने पक रहे थे या शोरबे वाले खाने पक रहे थे या जो सब्ज़ियाँ पक रही थी वो नहीं खा रहे तो इसमें कसूर बच्चों का नहीं है उनकी नशोनमा हम कर रहे हैं हम उनको एक घूम कर रहे हैं ऐसे इन्वायरमेंट के अंदर जिनके अंदर उनकी जो चॉइसेस हैं वो गलत होती जा रही हैं आई होप वीडियो हम भी ना हो पे हो तो आई एम ग्रेटफुल फॉर लिसनिंग और मकसद सिर्फ इतना है कि हम जो नई जनरेशन है उसको उसकी डायरेक्शन ठीक कर सकें बहुत शुक्रिया